भाई कोई कुछ नहीं खाते खाली जाते बतन दिया गोल्ड फ्लैग आप अद्दू क्या लियो ना ना वो आरएस का कितना था नाम नहीं आपको आरएस चीज है शायद अच्छा अच्छा ब्लैक डॉग एक आरएस 4 सिगरेट मैं कभी झूठ नहीं बोलता। हाँ एक बात याद आएगी आज क्या हुआ पता अरे छोड़ो अरे तो मैंने जो आपकी बात कर फालतू की बात मत करो यार एक कम बुड्ढा नहीं बोला भाई उसके अंदर एरिया बोला